किसानों वास्ते आप सारे पूरे देश दी सारिया पार्टियां इकट्ठे होना चाहिए झंडे थले एंड जिहड़ा सेंटर सरकार का चैलेंज है वो कबूल करके देखते हैं कौन जितता है। पर भाजपा कह रही है किसानों के हक के बिल है, भाजपा कह रही है मैं जो किसानों के हक सुनता श्रोमणी अकाली दल किसानों की पार्टी है उन्होंने फैसला क्यों नहीं करना सी जे किसानों का हित होंदा तो अज देश बंद ना होंदा। प्रधान श्रोमणी अकाली दल सरदार पंजाब ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੀ ਸਾਡੀ ਉਹ ਰੂਹ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨੀ फ्री सेवा फ्री समाधान फीस कम होने तो बाद विदेश च बैठे क्यों हो परेशान। तंत्र मंत्र काली शक्ति अते काले इलम दे बेताज बादशाह पंडित अजय शर्मा जी मेरा किता होया चलेगा 7 समुंदर पार। कोई अजिहा ताला नहीं जो खुले ना, हर काम हुंदा करन वाला चाहिदा। हर समस्या दा समाधान 100% गारंटी दे नाल अष्टाम पेपर ते लिख के लवो। स्पैशलिस्ट वशीकरण करना जा तुड़वाना, लव मैरिज, लॉटरी नंबर, PR प्रॉब्लम, विदेश च पक्का होना, सोतन जा दुश्मन तो छुटकारा, कर्जा मुक्ति, सस नूं पति पत्नी विच अणबन, जायदाद विच झगड़ा, मन छाया प्यार, बच्चे कहने तो बाहर, घर विच कलेश कीता कराया, किसी नूं शराब दी लत तो बाहर कढ़ना, तुहाडा कोई भैन भरा पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका किसी दे वस विच है तो उसनूं बाहर कढ़न लई तुरंत संपर्क करो पंडित अजय शर्मा जी नाल। साडियां सेवावां तुहाडे लई 24 घंटे खुल्लियां हन। मेरे तो पहला काम करन वाले नूं मूंह मंगिया इनाम। मोबाइल नंबर 98 724
33618। नंबर एक बार फिर नोट कर लो 9872 433 618।